Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على
السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين گزشتہ دنوں ہمارے ایک بہت ہی پیارے بچے اور واقف زندگی عزیزم سید طالح احمد ابن سید ہاشم اکبر کی گانا میں شہادت ہوئی انا للہ و انا الیہ راجعون. تیئیس اور چوبیس اگست کی درمیانی شب ایم ٹی اے کی ٹیم گانا کے ناردرن ریجن میں ریکارڈنگ کر کے کمسی آ رہی تھی کہ راستے میں 7:15 کے قریب ڈاکوں کی فائرنگ سے یہ جو تین ممبر تھے ٹیم کے ان میں سے دو عزیزم سید طالح احمد اور عمر فاروق صاحب زخمی ہو گئے. تقریباً 4.5 hours کے بعد پہلے پولی کلینک میں ان کی میڈیکل ٹریٹمنٹ ہوئی, اس کو احتمالی بڑے اسپتال لے جا رہے تھے تو راستے میں سید طالح احمد کی وفات ہو گئی. شاید ایم ٹی اے انٹرنیشنل دوسرے ملکوں میں تو شاید بادشاہتیں ہوئی ہیں لیکن یہاں کی پہلی شہادت تھی, اور واقفین نو یو کے کی میرے خیال ہے شاید پہلی شہادت ہے. سید طالح احمد, محترمہ امت الطیف بیگم صاحبہ اور سید میر محمد احمد صاحب کے نواسے تھے, اور حضرت مرزا بشیر احمد صاحب رضی اللہ عنہ کے پڑھ نواسے, اور اس طرح حضرت ڈاکٹر میر محمد اسماعیل صاحب کے پڑپوتے یعنی پوتے کے بیٹے تھے, اور حضرت اما جان نصرت جہاں بیگم صاحبہ کے چھوٹے بھائی تھے حضرت میر محمد اسماعیل صاحب. اس لحاظ سے حضرت اما جان سے بھی ان کا سلسلہ ملتا ہے, اور حضرت مرزا بشیر احمد صاحب کی وجہ سے حضرت مسیم علیہ السلام سے بھی اور اما جان سے پھر ایک رشتہ قائم ہوتا ہے. اسی طرح یہ مرزا غلام قادر شہید کے داماد بھی تھے, اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھے, جیسا کہ میں نے کہا وقف نو کی تاریخ میں بھی شامل تھے. بائیو میڈیکل سائنس میں ڈگری حاصل کی, پھر جرنلزم میں ماسٹر کیا, 2013 میں وقف زندگی وقف کی, اور پھر مختلف دفتروں میں کام کرنے کے بعد پریس اور میڈیا میں ان کی تقرر رہی ہوئی. آخر اس سے پہلے سید طالح اپنی جماعت میں لوکل لیول پر بھی خدمات بجا لاتے رہے تھے. خدا ولندی ہارٹلی پول میں تبلیغ, تعلیم اور اشاعت اور اطفال کے شعبوں پہ کام کیا. ایک
इनकी 2016 में MTA न्यूज़ में तकरीर हुई मुकम्मल तौर पे, और इससे पहले ये रिव्यू और रिलीजन में इंडेक्सिंग और टैगिंग टीम के हेड के तौर पर भी खुद की तौफीक पाते रहे। MTA न्यूज़ के लिए डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाई इन्होंने और मज़ीद 3 या 4 डॉक्यूमेंट्रीज़ पर काम कर रहे थे। ये प्रोग्राम हफ्तावार प्रोग्राम जो है मेरी मसरूफियात का दिस वीक विद हुज़ूर, इसमें इसका भी इन्होंने इनिशिएट किया था, इन्होंने शुरू किया और फिर आखिर तक इसमें ख़ास दिलचस्पी से इसके को एडिटिंग वगैरह और सारा काम करते रहे। और बड़ा मशहूर था ये प्रोग्राम इस MTA देखने वालों के लिए। एडिटर ताहिर मैगजीन के अलावा मजलिस खुदाम अलहमदिया के शोबा इशात में भी खिदमत गुजार लाते रहे। मुख्तलिफ जमाती रसाइल उसमें रिव्यू रिलीजन और तारक मैगजीन में मजामीन भी लिखते रहे, और प्रेस एंड मीडिया के ऑफिस के तहत मुख्तलिफ ममालिक में मेरे साथ भी और वैसे भी इन्होंने दौरे भी किए। अजीज़ ताले को अपने काम को ख़त्म करने के लिए, और सिर्फ ख़त्म करने के लिए नहीं बल्कि मायार के मुताबिक पहुंचाने के लिए एक गैर मामूली जोश और जज्बा होता था, और इसके लिए वो किसी ख़तरे की भी परवाह नहीं करते थे। और उसकी शहादत के वाक़े से भी ज़ाहिर होता है कि इनको एक लम्हे की भी फिक्र नहीं थी कि क्या ख़तरा है, बस ये फिक्र थी कि जिस काम के लिए मैं आया हुआ हूँ उसको आसान रंग में सर अंजाम दे सकूँ और वक्त पर मुकम्मल कर लूँ। इसीलिए ऐसे वक्त में सफ़र भी शुरू किया जबकि ख़तरे के इम्कान बहुत बढ़ गए थे। अबू बकर इब्राहिम साहब हैं जोनल मिशनरी टमाले के, वो कहते हैं तफसील बताते हुए कुछ कि 23 अगस्त को सुबह जब MTA की टीम सलागा रवाना होने लगी तो उन्होंने ताले को अपना सामान पैक करते देख के कहा कि होटल से चेकआउट कर रहे हो तो सलागा से वापस आना है, रुकना भी है यहाँ। ताले ने कहा वक्त कम है इसलिए मैंने वापस जाना है कुमासी। उनको मौलवी साहब ने कहा कि आप सलागा से वापसी पर देर हो गई तो फिर रात का सफ़र मुनासिब नहीं है, लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा ठीक है फिर देखेंगे। लेकिन उन्होंने ये भी कहा उन्हें कि मैंने आगे से रैली उन भी जाना है और मेरे पास सिर्फ मज़ीद 2 दिन हैं और बहुत सारे काम यहाँ कुमासी और अकरा में करने वाले हैं, इसलिए मेरा जाना ज़रूरी है, लेकिन देखूँगा आप कहते हैं तो। बहरहाल इन्होंने जब वापस आए तो यही फैसला किया कि वापसी का सफ़र करना है, और ये वापसी के लिए रवाना हो गए टमाले के लिए। 7:45 बजे ताले ने उमर फ़ारूक साहब को कहा कि नमाज़ पढ़ लेते हैं, उन सब ने मगरिब इशा की नमाज़ें अदा की बाजमात। फिर इनको फिक्र थी कि रिकॉर्डिंग की फाइल्स जो हैं जो करके लाए हैं सलागा से और यहाँ टमाले में किए हुए करप्ट ना हो जाएं, इसलिए सफ़र में ही उसको लैपटॉप पर महफूज करने के लिए कोशिश शुरू कर दी इन्होंने, और यही काम उन्होंने कर रहे थे सफ़र के दौरान। तो ये नहीं था उनको बर्दाश्त के किसी तरह भी वक्त ज़ाया हो, और फिर ये भी फिक्र थी कि जमाती सामान जो है वो भी कहीं, उसकी भी फिक्र रहती थी इनको हर वक्त, बड़ा महंगा सामान है ज़ाया ना हो जाए। बहरहाल ये कहते हैं
पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक जब एमटीए गाड़ी पहा जंक्शन के करीब पहुंची, तो डाकुओं ने इन पर फायरिंग शुरू कर दी, जिसके नतीजे में टीम के दो अफराद ज़ख्मी हो गए, जैसे बताया मैंने। ड्राइवर इनके कहते हैं कि गाड़ी सामने से आ रही थी, उसने मुझे ख़तरे का इशारा किया जिसको मैं समझ नहीं पाया, लेकिन बहरहाल जब मैंने देखा कि डाकू आगे आ गए हैं, एकदम रात के हेडलाइट्स में रोशनी मुझे नज़र आए, बहरहाल मैंने ज़ोर से कलमा पढ़ा, लेकिन साथ ही डाकुओं ने फायरिंग भी शुरू कर दी। सैयद ताले पिछले समय बैठे हुए थे गाड़ी के, उनको भी अंदाज़ा हो गया फायरिंग सुन के कि आर्म ड्रॉपर से मुकाबला हो रहा है, उनका हमला हो गया। उमर फारूक साहब कहते हैं कि इस फायरिंग के दौरान मुझे कूले में टांग के ऊपर, रान के ऊपर गोली लगी, लेकिन इस गोली का मुझे एहसास नहीं हुआ। गोलियां बरसाने के बाद डाकुओं की तरफ से खामोशी हो गई और ये लोग फिर थोड़ी देर बैठे रहे। बहरहाल कहते हैं कि थोड़ी देर के बाद डाकू टॉर्च लेकर आगे बढ़े और ड्राइवर मुझे गाड़ी से उतारा और हमारे पास फ़ोन और जो रकम थी उसने उनके हवाले कर दी। हमने उन्होंने हमें बाहर सड़क पर लिटा दिया, ज़दकूब किया, कहते हैं मेरे सर पर ज़ोर से डंडा भी मारा जिससे खून निकलना शुरू हो गया, लेकिन इसके बावजूद कहते हैं मुझे ताले की फ़िक्र ज़्यादा थी। बहरहाल ये भी बीमार हैं, गोली भी लगी है, सर भी ज़ख्मी है, अल्लाह ताला इनको भी शिफा दे, इनके लिए दुआ करें। इसके बाद अब्दुलरहमान और उमर फारूक जो ड्राइवर थे वो कहते हैं बहरहाल ये सब कुछ हो गया, जब डाकू चले गए हमें लूट के, तो हम हिम्मत करके उठे, फ़ौरन गाड़ी की तरफ आए कि देखें ताले का क्या हाल है। तो देखा तो उसके भी कमर पर गोली लगी हुई थी और दाएं तरफ और अंदर धंस गई थी, जिसके नतीजे में गाड़ी में ही बहुत सारा खून बह गया था। जो मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक यही जानलेवा भी साबित हुआ। बहरहाल सानिया के बाद उन्हें गुजरती बस के ज़रिए से भूपे पोली क्लिनिक पहुँचाया गया, वहाँ कुछ थोड़ी सी ट्रीटमेंट हुई, फिर वहाँ टमाले टीचिंग हस्पताल ले जाने का फ़ैसला हुआ, लेकिन रास्ते में ही इनकी वफात हो गई और हस्पताल जाके डिक्लेयर किया उन्होंने कि वफात हो चुकी है। ये कहते हैं उमर फारूक साहब के ताले का सर मेरी जान पे था और बार बार मुझसे यही पूछते थे क्या हुजूर को इत्तला हो गई है हमारे इस वाक़े की, दुआ के लिए कह दिया। कहते हैं हमारे पे इस शाने का शदीद असर था और बेशुमार अंदेशे और खौफ थे जो हमें खौफजदा कर रहे थे। सैयद ताले ने कहते हैं इस दौरान में जो हम लेके जा रहे थे अस्पताल, ये भी बताया उन्हें कि दौरान फायरिंग उन्होंने फौरी तौर पर लैपटॉप और दूसरी चीज़ों को पिछली सीटों के नीचे धकेल दिया है जो वहाँ महफूज हैं, वहाँ से निकाल लेना। फिर उन्होंने मुझसे कैमरे, फ़ोन और लैपटॉप वगैरह के बारे में पूछा कि क्या सब महफूज है, क्योंकि उन्हें फ़िक्र थी कि सब रिकॉर्ड ज़ाया ना हो जाए। मैंने बताया कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल से सब मुतलका सामान महफूज है। फ़िक्र थी उसे तो जमाती अशिया और अमवाल की, और जो मेहनत की थी जमाती तारीख महफूज करने की, उसकी हिफाजत की। बहरहाल कहते हैं कि 9:30 के करीब ये इसकी हालत बिगड़नी शुरू हुई, इसकी वजह से पॉली क्लिनिक वालों ने फैसला किया कि फौरी तौर पर किसी अस्पताल मुंतकिल किया जाए। जैसा कि मैंने कहा कि टमाले अस्पताल ले जा रहे थे, तो रास्ते में इनकी वफात हो गई। एम्बुलेंस में बस ज़रूरी चीज़ें भी नहीं थी मौजूद, और इन मुल्कों में यही हालात होते हैं, बस दफ़ा एक देर भी शुरू हो गई, शुरू में एम्बुलेंस लेने मिलने की वजह से, फिर और ब्लीडिंग भी बहुत ज़्यादा हो रही थी, तो बहरहाल आखिर
वही हुआ जो अल्लाह ताला की तकदीर थी। उमर फारूक साहब कहते हैं इस दौरान में जबकि हम सफ़र कर रहे थे, ताले ने मुझसे कहा कि टेल हजूर दैट आई लव हिम एंड टेल माई फैमिली दैट आई लव देम। उमर फारूक साहब कहते हैं कि थोड़ी सी होश आती थी तो फिर यही बात दोहराते थे, और ऐसा कई मरतबा हुआ, ये एक दफ़ा नहीं कहा, कई मरतबा हुआ। उन्होंने ये भी कहा कि आप लोगों ने मैं बहुत बहुत ज़्यादा ख्याल रखा है और हर मुमकिन मदद की है, जिसके लिए मैं आपको तहे दिल से मशकूर हूँ। मैंने उनका हौसला बुलंद किया, लेकिन अब इनकी हिम्मत जवाब देती जा रही थी, और यह हालत थी कि मैं जब सवाल करता तो बोलने के बजाय अपने हाथ की मुट्ठी बंद करके अंगूठा ऊपर करके इशारा करते कि सब ठीक है, जिसकी वजह से मुझे घबराहट हो रही थी। फिर उनकी सांस में तेज़ी आई और एक लंबी खामोशी हो गई, और मैं समझ गया कि जो हम नहीं चाहते थे वो हो गया है। कहते हैं ड्राइवर आपस में, मेल नर्स और ड्राइवर आपस में लोकल ज़ुबान में बातें कर रहे थे, जिसे मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि हम वो हमें बताना नहीं चाहते, लेकिन सैयद ताले अहमद की वफात हो चुकी है। और बहरहाल जब जैसा कि मैंने कहा जब टमाले पहुँचे तो 1:49 पर उनको वफात का ऐलान हुआ, अस्पताल वालों ने डिक्लेयर किया। कहते हैं ये इस खबर की वजह से सब जो थे टमाले के लोग बहुत अफसरदा हो गए, क्योंकि थोड़ी देर पहले ही हंसता खेलता उनको उन्होंने रुख्सत किया था। बहरहाल ये तो इसकी शहादत के वाकई कुछ तफसील थी। एक हीरा था जो हमसे जुदा हो गया, अल्लाह ताला ऐसे वफाशार खिलाफत से इखलास और वफा का तल्लुक रखने वाले और दीन को दुनिया पर मुकदम रखने वाले जमात को अता फरमाता रहे। लेकिन इसका नुकसान ऐसा है जिसने हिला के रख दिया, वो प्यारा वजूद वक्फ़ की रूह को समझने वाला और इस अहद को हकीकी रंग में निभाने वाला था जो उसने किया था। मुझे हैरत होती थी उसे देखकर, और अब तक होती है कि किस तरह इस दुनियावी माहौल में पलने वाले बच्चे ने अपने वक्फ को समझा और फिर उसे निभाया, और ऐसा निभाया कि इसके मयार को इंतहा तक पहुंचा दिया। वो बुज़ुर्गों के वाक़ियात पढ़ता था इसलिए नहीं कि तारीख़ से आगाही हासिल करे और उनकी कुर्बानियों पर सिर्फ हैरत का इजहार करे, बल्कि इसलिए कि उसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाए। खिलाफत से वफा और इखलास का ऐसा इदराक था कि कम देखने में आता है, बल्कि मैं कहूँगा कि ऐसा था जिसे बाज़ दीन का गहरा इल्म रखने वाले भी नहीं समझते। बाज़ दफ़ा ऐसे लोगों का इल्म उनमें तकब्बुर की बू पैदा कर देता है, बल्कि मैं कहूँगा के बाद वो भी नहीं समझते जिनका ख़्याल है कि हम खिलाफत के मुकाम और उसके वफा के मयार को समझते हैं। उसने खिलाफत से वफा की, और ऐसी वफा की कि अपनी आखिरी अल्फाज में जबकि वो मौत हयात की हालत में था, उसे खलीफा वक्त से प्यार और वफा का ही ख्याल था, अपने बच्चों और अपनी फैमिली का सबको ख्याल आता है। लेकिन हर दफ़ा बार बार अपने बच्चों से फैमिली से पहले या साथ खलीफा वक्त से प्यार के इजहार का शायद ही किसी ख्याल आता हो। शायद 2-3 साल पहले उसने एक नज़म लिखी थी
जो उसने अपने किसी दोस्त को दी थी कि अपने पास रख लो और किसी को नहीं दिखानी, जो खिलाफत से ताल्लुक़ और प्यार से मुतल्लिक लिखी हुई थी। और इसने शुरू ही इस तरह किया था कि मैं खलीफा वक्त से सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ, और ख़त्म इस तरह किया था कि खलीफा वक्त से जो मुझे प्यार है और मोहब्बत है वो उन्हें कभी पता नहीं चलेगी। लेकिन ऐ प्यारे तारे, मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम्हारे इन आखिरी अल्फाज से पहले भी मुझे पता था कि तुम्हें खिलाफत से प्यार और मोहब्बत का ताल्लुक था। तुम्हारे हर अमल से, हर हरकत व सुकून से, जो तुम्हारे हाथ में कैमरा होता था और मैं सामने होता था तब भी, और जब तुम कैमरे के अलावा मिलते थे, चाहे ज़ाती मुलाकात हो या दफ्तर के काम से, तुम्हारी आँखों की चमक से इस मोहब्बत का इजहार होता था। तुम्हारे चेहरे की एक अजीब किस्म की रौनक से इस मोहब्बत का इजहार होता था। गरज के हर तरह तुम्हारे हर अमल से ये लग रहा होता था कि किस तरह तुम इस मोहब्बत का इजहार करो जो तुम्हें खलीफा वक्त से है। मुझे शायद ही किसी में इस मोहब्बत का इजहार नज़र आता हो। और घर में मैं जिक्र कर रहा था कि अब ख़ानदान में, नौजवानों में तो मुझे ऐसे इजहार कर किसी में नज़र नहीं आता। दिलों का हाल अल्लाह ताला जानता है, बल्कि बड़ों में भी शायद चंद एक में ही हो। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इस हादसे के बाद बहुत से इस मयार के पैदा करते। ताले का वजूद ऐसा था कि जैसा कि उसने अपनी नज़म में ज़िक्र किया है, वो इस मोहब्बत का इजहार नहीं करना चाहता था बल्कि छुपाना चाहता था, लेकिन नहीं छुपता था। अल्लाह ताला किसी न किसी रंग में उसका इजहार करवा देता था इस ताल्लुक़ का, इसलिए वो मुझे बहुत प्यारा था। हर वक्त इस फिक्र में रहता था कि कब खलीफा वक्त के मुँह से कोई बात निकले और मैं इस पर अमल करूं, और सिर्फ ख़ुद ही अमल ना करूं, बल्कि कब और किस तरह मैं खिलाफत के मुकाम के बारे में दुनिया को बताऊं, कब खिलाफत की हिफाजत के लिए जान की कुर्बानी भी देनी पड़े तो जान का नजराना भी पेश कर दूं, फिर अपने काम से ऐसा इश्क कि कम कम ही देखने में आता है। सिर्फ इसलिए ही अपने काम से इश्क नहीं था कि अपने काम को बहुत पसंद करता था, और लोग बहुत सारे ऐसे हैं जो पसंद करते हैं, इस उनको भी बहुत अपने काम से इश्क और लगाव होता है। उसको अपने काम से अगर लगाव था तो इसलिए कि इस ज़रिए से मैं इस्लाम और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का दिफा करूँगा, इसलिए कि ये पैगाम मैं दुनिया को पहुँचाऊँगा, इसलिए कि मेरा काम है कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के पैगाम को दुनिया तक किनारों तक पहुँचाऊँ, इसलिए कि मैंने खलीफा वक्त का मददगार बनना है। हज़रत खलीफा मसीह रावे रहमतुल्लाह ताला की तदफीन के वक्त जब मैं कब्र के सराहने खड़ा था मिट्टी डालने से पहले, तो मेरे दाएं तरफ आकर खड़ा हो गया। मैं नहीं जानता था कि कौन खड़ा है, अब तस्वीर देखी तो फिर मुझे अंदाज़ा हुआ कि कौन था और क्या मौका था। लेकिन इस 13 साल बच्चे ने शायद उस वक्त ये ऐद किया था कि मैं वक्फ़े नौ हूँ और अब मैंने खलीफा वक्त का मददगार बनना है, दस्ते रास्त बनना है। और फिर उसने सालों बाद अपनी तालीम मुकम्मल करके इस अहद को पूरा किया
और निभाया और खूब निभाया। जर्नलिज्म में भी उसने मेरे मशवरे से दाखिला लिया था, फिर तालीम मुकम्मल की और शहीद होकर बता गया कि मैं खिलाफत का हकीकी मददगार बना हूँ। ए प्यारे ताले, मैं गवाही देता हूँ कि यकीनन तुमने अपने वक्फ और एहद के आला तरीन मयारों को हासिल कर लिया। किस किस तरह वो खलीफा वक्त के अल्फाज पर अमल करने की कोशिश करता था, इसका अंदाज़ा इससे हो जाता है कि मैंने बाज़ मीटिंग्स में जो मुरबियान के साथ थी उन्हें कहा कि मुरबियान को कोशिश करनी चाहिए कि एक घंटे के करीब तो तहज्जुद पढ़ा करें कम व बेश। तो अज़ीज़ ताले ने बाज़ मुरबियान की तरह ये सवाल नहीं किया कि गर्मियों की छोटी रातों में किस तरह इतनी जल्दी जाकर एक घंटे के करीब तहज्जुद पढ़ सकते हैं, बल्कि उसने अमल करने की कोशिश की। उसके एक दोस्त मुरबी ने एक दिन उसे बड़ा थका हुआ देखा तो वजह पूछी, तो उसने बताया कि खलीफा वक्त ने मुरबियान को एक घंटे के करीब तहज्जुद पढ़ने का कहा है, मैं भी तो वक्फ हूँ तो ये हुक्म मेरे लिए भी है। आज तहज्जुद की वजह से पूरी तरह सो नहीं सका, इसलिए थकावट लग रही है। इस मुरब्बी ने मुझे लिखा कि उसकी इस बात ने मुझे सख्त शर्मिंदा किया कि मैं बराह रास्त मुखातिब था और मैंने खलीफा वक्त की बात पर उस तरह अमल नहीं किया, और उसने महज एक वाकफ़ ज़िंदगी के अहद को निभाने के लिए इस पर अमल किया। ये था उसका अहद निभाने का मयार। बस वाकफ़ ज़िंदगी के लिए भी वो एक नमूना था, और ख़ानदान हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फ़र्ज़ होने की हैसियत से ख़ानदान के अफराद के लिए भी वो वफ़ा और इखलास का एक नमूना कायम कर गया। अब ये अफराद ख़ानदान पर मुनसिर है कि किस हद तक वो इस नमूने पर अमल करके हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से मंसूब होने का हक अदा करते हैं। ख़ानदान की इज़्ज़त या जिस्मानी रिश्तेदारी उसे कोई मुकाम नहीं मिलता। अगर कोई उनसे इज्जत करता है तो उनकी दुनियादारी की वजह से नहीं है और ना कभी होगी। हकीकी इज्जत इसमें है कि दीन के खादिम हों और दीन को दुनिया पर मुकदम करने वाले हों, वरना दुनियादारों में तो करोड़ों लोग इनसे बेहतर हैं माली लिहाज से, और जो दुनियावी लिहाज से बेहतर नहीं उनके नज़दीक भी इनकी कोई इज्जत नहीं है। बस मैं ख़ानदान के अफराद से भी कहता हूँ कि इस जाने वाले से नसीहत हासिल करें। और इखलास और वफा में बढ़ें, और जिस तरह इस वफा के पैकर ने अपना अहद निभाया और दीन को दुनिया पर मुकदम किया, बाकी अफराद ख़ानदान भी इस नमूने को देखें, और यही चीज़ इज़्ज़त दिलाने वाली और खुदा ताला के फ़ज़ल को हासिल करने वाली है। वरना दुनियादारी और दुनियावी ख्वाहिशात अफराद ख़ानदान को मामूली सी भी इज़्ज़त नहीं दिला सकती। किसी बुज़ुर्ग का बेटा होना या किसी बुज़ुर्ग की बेटी होना कोई फ़र्क का मुकाम नहीं अगर अपने अमल सही नहीं है। जैसा कि मैंने कहा कि वाकफी ज़िंदगी के लिए भी हैरत अंगेज़ नमूना था, कभी शिकवा नहीं था कि अलाउंस थोड़ा है गुजारा नहीं होता, जो मिलता उसमें शुक्र करके गुजारा करता, अगर कहीं से कोई ज़ायद आमद हो जाती शुक्रगुजारी के जज्बात से लबरेज़ था। अल्लाह ताला से उसने दुआ की कि अल्लाह ताला कभी मुझे तंगी ना देना, और फिर अल्लाह ताला ने भी कभी तंगी नहीं दी। बकायदा रोज़े रखने वाला, बेशुमार खूबियाँ थीं इसमें।
بعض لوگ جو مجھے تعزیت کے خط لکھ رہے ہیں وہ اس کی بے شمار خوبیاں بیان کر رہے ہیں جو اسے قریبی دوست تھے عزیز تھے ایسی ایسی خوبیاں جو میرے لیے بھی حیرت انگیز ہیں میں اس کی وفا کو تو کچھ حد تک جانتا تھا لیکن اس کی نیکی اور تقویٰ کے معیار بہت اونچے تھے اس لیے مناسب ہے کہ میں اس کی سیرت کے بارے میں لوگوں کے الفاظ میں ہی بعض باتیں آپ کے سامنے رکھ دوں جس میں ان کی اس کی بیوی اور والدین اور بھائی بہنوں اور دوستوں کے جذبات ہیں اور بعض حقائق اور واقعات ہیں. عامر سفیر صاحب ریویو ریلیجن کے ایڈیٹر کہتے ہیں 4 سال تک تالے نے ریویو میں کام کیا, انڈیکسنگ ڈپارٹمنٹ نے بطور آرکائیو, ٹیگنگ پروجیکٹ نے بطور نگران خدمت کی توفیق پائی. بہت بڑی ذمہ داری تھی جس نے سر انجام دی. ریویو آف ریلیجن کے 100 سال سے زائد عرصے کا انڈیکس تیار کرنا, مختلف کیٹیگریز کی فہرست تیار کرنا, الگ الگ موضوعات پر مضامین کو ترتیب دینا ایک بہت وسیع کام تھا جس پر انہوں نے بڑی محنت سے اور لگن سے کام کیا. 11 افراد پر مشتمل یہ ٹیم تھی, بہت محنت طلب کام تھا اور الگ فرسٹ صاحب نے اس کام کو سر انجام دیا جس کی نگرانی تالے نے کی. پھر کہتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ تالے بہت ساری صلاحیتوں کے مالک تھے, تنظیمی کام عمدگی سے بجا لاتے تھے, خدمت کا بہت زیادہ جذبہ اور لگن تھی, خلافت سے بے پناہ وفاداری اور پیار تھا. پھر کہتے ہیں خوبی جس کو میں نے تالے میں مشاہدہ کیا وہ یہ ہے کہ وہ کسی پروجیکٹ کو گراؤنڈ زیرو سے شروع کر کے ایک جذبے اور شوق کے ساتھ قابل فخر چیز بنا دیتے تھے. کبھی اس بات کا انتظار نہیں کرتے تھے کہ کوئی انتظام انہیں کام کرنے کی ترغیب دے یا انہیں یاد دہانی کروائے. ایک جنونی آدمی کی طرح آگے بڑھ کے کام کرتے. یہ ان لوگوں میں سے تھے جن کے بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ جنون کی حد تک عزم اور اخلاص کے جذبے سے دین کا کام کرتے ہیں. تالے کو دنیا کی پرواہ نہیں تھی, جب بھی جماعت اور مخلافت کے لیے اسے خدمت کرنے کی توفیق ملتی تو محض یہی اس کے لیے سب کچھ تھا. پھر کہتے ہیں کہ جو کچھ میں نے دیکھا اس کا خلاصہ یہ ہے, اس کا سب کچھ خلافت کے گرد گھومتا تھا. خلیفت کے ساتھ اپنا ایک ذاتی تعلق تھا, لیکن جب کبھی میں اسے آپ کی کوئی ہدایت پہنچاتا تو منجمد ہو کر کھڑے ہو جاتا اور آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی جیسے کوئی بچہ کینڈی کی طرف دیکھتا ہے, اور پھر آپ کی ہدایت پہنچانے کے لیے میرا شکریہ بھی ادا کرتا. پھر کہتے ہیں کہ ایک ڈاکومنٹری جائے دو ڈاکومنٹریز پر کام کرتا اور میں بہت حیران ہوتا تھا کہ 2 ڈاکومنٹریز پر ساتھ ساتھ کس طرح کام کر لیتا ہے. بسا اوقات ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ تالے کس ڈاکومنٹری پر کام کر رہا ہے. ہمیں سرپرائز دینا چاہتا تھا. تالے کی تحقیق کرنے کی صلاحیت بھی بہت اعلیٰ تھی. ایک اور اہم خوبی جو تالے میں پائی جاتی تھی وہ یہ تھی کہ ہمیشہ اپنی فیملی اور رشتہ داروں کو جماعت سے منسلک اور جماعت کی خدمت کرتے دیکھنا چاہتا تھا. جب میں اسے بتاتا کہ فلاں رشتہ دار نے ریویو میں فلاں سلسلے میں خدمت کی ہے یا کر رہا ہے تو بہت خوش ہوتا تھا. دوسرا سب خدا یہ کہتے ہیں کہ بچپن سے ہی میرا اس کے ساتھ تعلق تھا. کہتے ہیں میں نے مشاہدہ کیا ہے کہ تالے نے حضرت ملک غلام فرید صاحب کی شارٹ کمنٹری, 5 والیوم کمنٹری بھی, بلکہ شارٹ کمنٹری میں نشان لگائے ہوئے تھے اور 5 والیوم کمنٹری بھی اس نے بڑی تفصیل سے پڑھی تھی اور مختلف آیات ہائی لائٹ کی تھیں اور چٹیں لگائی گئی تھیں. 5 والیوم کمنٹری کی تفصیل بھی میں بتا دوں, وہ بھی جو اس نے پڑھی ہے. 1 سال اس نے گیپ ایئر لیا بی ایس سی کرنے کے بعد. اس وقت میں نے اس کو کہا تھا وقفے نوی کلاس میں اور اس کے بعد بھی شاید دفتر میں ملاقات میں کہ اس کو 5 والیوم کمنٹری پڑھو, اور میرا خیال تھا کہ چند سال لگائے گا, لیکن چند مہینوں کے بعد ہی آ کے اس نے مجھے بتایا کہ میں نے تمام پڑھ لی. حیرت ہوئی تھی مجھے اس وقت بھی یہ سن کے. اسی طرح وہ ایسی ڈاکومنٹریز بھی پروڈیوس کرتا جو نوجوانوں کو پسند ہوں. مثلا فٹ بال کے بارے میں ڈاکومنٹری بنائی جس میں تربیتی پہلو کو مدنظر رکھا. پھر کہتے ہیں کہ ایم ٹی اے پر پروڈیوس کردہ ڈاکومنٹریز ایک سے ایک بڑھ کے ہیں. کہتے ہیں مجھے یاد ہے کہ جب بروٹیلیٹی اینڈ جسٹس 2 ٹرائلز ان اے ٹائم نشر ہوا
तो खाकसार ने तालिब को मैसेज भेजा कि डॉक्यूमेंट्री बहुत ही ईमान अफरोज़ थी। उसने जवाब दिया कि सिर्फ यही जवाब दिया, बड़ी आजिज़ी से कि हमें दुआ में याद रखना, यह सब अल्लाह का फजल है। ट्विटर पर किसी ने डॉक्यूमेंट्री के नाम पर एतराज़ किया तो ताले ने उसका जवाब दिया। इस पर कहते हैं मैंने उसे कहा, तो उसने कहा कि चूंकि ये नाम खलीफे वक्त ने ख़ुद मंजूर किया था इसलिए मैंने इसको डिफेंड किया। अगर आबद या मेरी तरफ से ये नाम होता तो मैं कभी कुछ ना कहता, लेकिन खलीफे वक्त ने उसे मंजूर करवाया है तो इसलिए मैंने बहरहाल इसका वजाहत करनी है और दिफा करना। फिर कहते हैं पिछले साल वर्चुअल मुल्क अतफाल रैली पर खाकसार ने मोहतरम अतफाल के ज़रिए ताले से दरख्वास्त की कि वो अपने वाक़ियात कुछ आपके साथ जो हैं पेश करे खलीफा वक्त के साथ। पहले तो राजी नहीं हुआ, फिर जब उसको सदर मजलिस की हैसियत से कहा तो राज़ी हो गया। और बहरहाल ये वाक़ियात भी लोगों को बड़े पसंद आए, अतफाल ने इसको बड़ा पसंद किया। उसने फिर मैसेज किया इसको सदर खुदावंदिया को कि मेरा इरादा था कि जब मेरी इस्लाह हो जाए, मैं समझता था कि मेरी भी इस्लाह नहीं कि लोगों को मैं नसीहत करूँ वाक़ियात सुनाऊँ, या मैं बुढ़ापे में मौत के करीब हूँ तो उस वक्त ये वाक़ियात बताऊँगा। और उस वक्त तक यही मेरा ख्याल था कि खामोशी से वक्त गुजारूँगा, लेकिन तुमने मुझसे ये कहलवा दिया। लेकिन अल्लाह ताला को पता था कि अब वो वक्त है कि वाक़ियात वो शेयर करे। इनकी अहलिया सतवत अजीज़ा सतवत कहती हैं बहुत प्यार करने वाला था, बहुत शफ़क़त का सलूक करने वाला था, बच्चों के साथ भी मेरे साथ भी बड़ा शफ़क़त का इजहार था, हर छोटी से छोटी चीज़ को अप्रिशिएट करता था, खाना चाहे जैसा भी हो उसको पसंद करता था। कहती हैं मेरे वालिद की शहादत के बाद मैं ज़रा परेशान रहती थी, फिर उसके बाद जल्दी एंगेजमेंट भी हो गई, मंगनी भी हो गई। कहती मुझे बाप के ना होने की वजह से उदासी भी बहुत थी, लेकिन रिश्ते के बाद ताले ने बहुत ख्याल रखा मेरा और मुझे महसूस नहीं होने दिया। कहती है जब मेरी मंगनी हो गई तो मैं सोचती थी कि इसको कितनी मोहब्बत है आंध रसल रसल से, वैसे तो जवान था लेकिन बच्चों की तरह रोता था जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करता था, बेटे तलाल को भी हज़ूर के बारे में कहानियाँ सुनाता तो हिचकियाँ लेकर रोता था। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बहुत कहानियाँ पता थीं, वाक़ियात रटे हुए थे। इस बारे में औरों ने भी बहुत सारा उन्होंने लिखा है कि बड़ा गहरा इलम था इसका, तारीख का भी आ सल्लम की सीरत का भी। कहती है कि मुझे कहता था कि तलाल का एक क्रिश्चियन स्कूल है, जब मैं स्कूल जाता हूँ तो रास्ते में उसे सूरह इखलास दोहराता जाता हूँ कि तुम मेरे पीछे दोहराते जाओ। खिलाफत से मोहब्बत भी बहुत थी और बहुत गैरत भी थी इसकी। बाज़ छोटी छोटी बातें होती हैं लेकिन इखलास का पता देती हैं। कहती हैं कि इतना खुश होता था जब उसको ये लगता था कि आप खुश हैं उससे या उसके बेटे से खुश हैं, हमेशा मुलाकात के बाद ट्रीट किया करता था या तलाल को चॉकलेट देता था कि बड़े अच्छे बच्चे बन के तुम रहे हो, या हमें आइसक्रीम वगैरह खिलाने ले जाता, छोटी छोटी बातें, इस बात पर खुश होता था कि खलीफे वक्त के सामने आज तुमने बहुत अच्छा बिहेव किया है और यह हमारी मुलाकात बहुत अच्छी हुई है। बाज़ कहती हैं कि बाज़ दफ़ा उसको ये ख़्याल होता था कि मैं किसी बात पर को ना किसी बात को नापसंद किया है, ये ख़्याल ही होता होगा क्योंकि मुझे नहीं याद कभी ऐसी कोई वाक़या हुआ हो। तो कहती हैं कि मुझे याद है कि जब कभी ये ख़्याल उसको हुआ कि खलीफा वक्त ने किसी बात को नापसंद किया है तो तहज्जुद में रो रो के अल्लाह ताला से माफ़ी मांगा करता था और बच्चों की तरह बिलक बिलक के रोता था। और यही डॉक्यूमेंट्रीज बनाने के बाद भी यही होती थी उसकी फ़िक्र कि खलीफा वक्त की तरफ से इसकी मंजूरी आ जाए। और दिस वीक वाला प्रोग्राम भी जब उसने शुरू किया तो बहुत खुश था
कि उसकी वजह से उसको मौका मिल रहा है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मेरे दफ्तर में आके मेरे से रिकॉर्डिंग कर सके। फिर ये कहती हैं कि उसमें बहुत बड़ी खूबी ये थी कि उसने अपने दीन को दुनिया से पहले रखा, बिल्कुल गैर मादियत पसंद था, कभी उसने किसी चीज़ की ख्वाहिश नहीं की, उसमें कभी किसके दिल में कभी मटेरियल चीज़ों के लिए लालच नहीं थी, कभी उसको दुनिया की चीज़ों में दिलचस्पी नहीं थी। कोई उसको महंगा तोहफा दे देता तो घबरा जाता था कि मेरे पास कोई ऐसी चीज़ आ गई है, बहुत शुक्र करता था अल्लाह ताला का कि जो भी उसको दिया है उसी पर वो खुश था और जिस जो कुछ उसके पास था उस पर वो कानें था। कहता था कि बचपन में हज़रत खलीफ़ा अव्वल रज़ियल्लाहु अन्हो का एक वाक़या पढ़ा था कि उनके साथ माली मामलात में कैसा सलूक होता था। तो कहता था कि मैंने फ़ौरन पढ़कर अल्लाह मियाँ से दुआ की कि अल्लाह ताला तूने मुझे भी इसी तरह ट्रीट करना है, और उसको पक्का यकीन था कि अल्लाह ताला ने मेरी दुआ कबूल कर ली है और हमेशा मेरे साथ अल्लाह ताला का हज़रत हकीम मौलवी नूरुद्दीन साहिब की तरह का सलूक होगा। और ये वाकई सच है। कहती है मैंने ये खुद देखा है कि अचानक उसके पास पैसे आ जाते थे जब किसी चीज़ की ज़रूरत होती थी। कहती हैं अभी हाल ही में 10 साल बाद एक लोन कंपनी ने उसको फ़ोन किया कि हमारे पास तुम्हारा 1,000 पाउंड है। उसको इतनी खुशी थी कि मैं अपनी गाड़ी की इंश्योरेंस पे कर सकता हूँ और गाड़ी की मेंटेनेंस की जो ज़रूरत है वो पूरी कर सकता हूँ, यह नहीं कि अब मैं जमात से लूँ। कहती हैं कि अल्लाह ताला से उसका प्यार का सलूक मैंने ख़ुद भी देखा है। कहता था जब मैं स्टूडेंट होता था तो वाक़या तो बयान किया है, एक तो उन्होंने सलूक का, लेकिन अपना वाक़या भी बयान करता है। स्टूडेंट था यूनिवर्सिटी में जो तकरीबन 10 साल पुरानी बात है। कहता है एक दो मुझे सख्त भूख लगी और मेरे पास पैसे नहीं थे, बिल्कुल ख़त्म हो गए थे पैसे। मैंने नमाज़ पढ़ी, जब सलाम फेरा तो देखा कि बिस्तर के नीचे 10 पाउंड पड़े हुए थे। कहता था कि मैं हैरान था कि अल्लाह ताला ने मुझे भेजे हैं पैसे। इसमें एतमाद भी बहुत था। कहता है कि लोग, मैंने कहा कि लोग कुछ कर लेते हैं माली लिहाज से तैयारी वगैरह, लेकिन उसको यकीन था कि अल्लाह ताला मेरे लिए रिस्क मुहैया कर देगा, इसलिए मुझे बिला वजह दुनिया में कोई पीछे पड़ने की ज़रूरत नहीं अपने वक्फ निभाऊँ में। फिर ये कहती हैं कि जब हम पहले किराए के घर में थे और हमारी टेनेंसी एग्रीमेंट ख़त्म हुआ और कौंसिल बिल, बिजली के बिल वगैरह के बारे में कौंसिल ने लिखा कि तुम्हारे अकाउंट में कुछ ज़्यादा पैसे हैं, 200-300 पाउंड हैं, फ़ौरन जमात को उसने कहा मैं वापस करूँगा। हालांकि जमात ने कभी नहीं कहा था कि इस तरह तुम स्ट्रिक्टली फॉलो करो और वापस पैसे वापस करो, लेकिन उसने बर्दाश्त नहीं किया। उसने कहा ये मैंने जमात को वापस करने हैं और वो कहा जमात पर बोझ नहीं बनना। वो कहा करता था कि अगर हो सकता तो ये सब मुफ्त में करता और कभी उसको पसंद न था कि जमात पर बोझ बने या जमात से कोई चीज़ भी रिक्वेस्ट करे। आखिर में भी उसको यही फिक्र थी कि जमात का मैं इतना महंगा सामान लेकर अफ्रीका जा रहा हूँ, किस तरह ख्याल रखूँगा, और अपनी कोई परवाह नहीं थी उसको। मेहमान नवाज बहुत था, अपनी फैमिली को, मेरी फैमिली का हमेशा ख्याल रखा करता था, सादा कपड़े हमेशा होते थे। कहती हैं कि मुझे लगता है कि बाज़ लोग उसको मिसअंडरस्टैंड करते थे या समझते थे कि शायद वो उसमें तकब्बुर है या पूँ फट है, लेकिन वो तो उस वैसा कॉन्फिडेंस था, वो प्यार से ऐसी बातें कर जाया करता था, तकब्बुर में बिल्कुल नाम को भी नहीं था। ताले बहुत माफ़ करने वाला था और हर किसी की पर्दापोशी करता था और कभी किसी के ख़िलाफ़ दिल में बात नहीं रखता था। इनके वालिद लिखते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमारे बेटे को ख़ास फजल व करम के साथ शहादत के लिए चुन लिया। कहते हैं ख्वाब की बिना पर मैंने ज़हनी तौर पर अपनी बेगम को और ताले को तैयार करना शुरू किया, और जब ताले को ये ख्वाब सुनाई तो उसने कहा कि क्या आपने ख्वाब देखी है कि मैं शहीद हो गए। कहते हैं मैं बड़ा हैरान हुआ, उससे पूछा तुम्हें किस तरह पता लगा।
उसने कहा मैंने भी ये ख्वाब देखी है कि आप शहीद हो गए हैं। तो बहरहाल कहते हैं कि अल्लाह ताला ने एक बेटे को अपने बाप से जिसको मोहब्बत की इजाज़त दी है, ताले इस इश्को की उसकी हद को पहुंचा हुआ था, और मेरा ख्याल है कि इसी वजह से उसने ये दुआ की होगी कि बाप की शहादत के बजाय उसे शहादत का दर्जा मिले, और क्योंकि वो इस मुकाम का था कि अल्लाह ताला उसे शहादत का दर्जा दे, इसलिए अल्लाह ताला ने उसे ही शहादत दी। और उसने मिशनरी साहब को ये भी कहा था गोली लगने के बाद कि चाहे मैं ज़िंदा रहूं या मर जाऊं, मैंने अपना मिशन मुकम्मल कर लिया है। बचपन से कहते हैं कि बचपन से अल्लाह ताला ने उसके दिल में फूंक दिया था कि मैंने तुझे एक ख़ानदान में पैदा तो कर दिया है, अब इसकी ज़िम्मेदारी को भी समझना और इस ज़िम्मेदारी को निभाना, और जान लो कि तुम्हारी ज़िंदगी अब तुम्हारी नहीं है, ये मेरी है, और सिर्फ मेरे हुक्म पर चल कर तुमने ये सारी ज़िंदगी गुजारनी है। कहते हैं कि ताले ने अपनी ज़िंदगी और अपनी मौत से मोहर कर दी कि इसने ज़िम्मेदारी का हक अदा कर दिया। फिर कहते हैं कि ऐसा नफ्स था जिसके दिल में कूट कूट कर अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत और अपने प्यारों की मोहब्बत भरी हुई थी। एक ऐसा दिल था कि बचपन से ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम और ज़िक्र पर उसको मासूम लब रचते थे और आंखों में आंसू आ जाते थे। एक पाकबाज नफ्स जिसमें किसी बुराई का शायबा भी नहीं था, ज़ाहरी बात नहीं खूबसूरती भी थी, और मुशाबत देनी है तो कहते मैं अब तुझे उसे से मुशाबत देता हूँ, किरदार में भी इसी तरह पुख्ता था। उसकी रूह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में 1400 साल कबल की मक्का और मदीना की गलियों में फिरती थी, और इसका जिस्म पैकर इश्क था, उसका ओढ़ना बिछोना खाना पीना सांस लेना सब खलीफतुल मसीह के लिए था। इनकी वालदा अम्दुशकूर साहिबा लिखती हैं कि बहुत खुशकिस्मत और खुश नसीब हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे एक अजीम शान बच्चे से नवाजा। ताले के साथ 31 साल जिंदगी ताले के साथ 31 साल ज़िंदगी दुनिया की सबसे बड़ी नेमतों में से एक है। फिर उन्होंने किसी खातून की ख्वाब का जिक्र किया है कि उन्होंने देखा था कि एक छोटा बच्चा झूले में है और उसके हाथ बास्केट से बाहर आ रहे हैं। वो कहती है कि उन्होंने बच्चे को अस्सलाम वालेकुम कहते हुए सुना, उसके साथ एक नीले रंग का कार्ड था जिस पर अरबी में अल्लाह लिखा हुआ था और साथ अंग्रेज़ी में गॉड। वो बताती थी कि उन्हें ख्याल है कि नीले रंग से मुराद लड़का है। ये ताले की पैदाइश से पहले किसी खातून ने ख्वाब देखी उनको बताया था, और उन्होंने ख्याल जाहिर किया कि तुम्हारे यहाँ लड़का पैदा होगा और जहाँ जहाँ ये लड़का जाएगा अमन और सलामती फैलाएगा। बहरहाल कहते हैं अल्लाह ताला ने मुझे खूबसूरत और प्यारे बच्चे से नवाजा, और 15 साल की उम्र में ये ऐसा था कि हम 15 साल की उम्र में कहते हैं हम दोनों जब ये 15 साल का था 2005 में, तो हम दोनों ने इकट्ठे वसीयत की थी। दीन के मामलों में बहुत होशियार था। कहती हैं 3 साल की उम्र में उसने कुरान करीम की कुछ सूरतें याद कर ली थीं। अपनी वालदा को बताया तो बड़ी हैरान हुई। फिर कहती हैं ये भी मुझे याद है कि 3 साल की उम्र में मैं तबलीग की बातें उससे शेयर किया करती थी, और बड़े संजीदगी से वो मेरे साथ शेयर करता था बातें, और बताता था, डिस्कस करता था। पढ़ाई में भी बहुत अच्छा था, पहले अच्छे नंबर लेता था। कहती हैं मेरी ख्वाहिश तो ये थी कि डॉक्टर बने, लेकिन अल्लाह ताला का कुछ और प्लान था। बायोमेडिकल की साइंस की इब्तदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद अल्लाह ताला ने उसे जर्नलिज्म में मास्टर की तौफीक दी। कहती हैं कि बेटे के इंतकाल के बाद मुझे इस बात का पहले से ज़्यादा एहसास हुआ है कि उसे आपके साथ किस कदर मोहब्बत थी। कहती हैं आपने जब उसे MTA के लिए तारीखी डॉक्यूमेंट्रीज बनाने का काम दिया तो ये भी हिदायत दी थी कि बेशक तुम इंडिपेंडेंट लोग काम सर अंजाम दो, और वो इस बात से बड़ा मुतासर था, इंस्पायर था। कहती हैं उनकी बीवी ने मुझे, सतपत ने मुझे बताया कि 2019 में उसने उसे ईमेल पर जिसमें 8 प्रोग्रामों के बारे में एक प्लान भेजा सतवत को, और साथ लिखा कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो इन प्रोग्रामों को मुकम्मल कर लेना, इन तलका तक पहुंचा देना।
इसकी की हमशीरा नुदरत कहती हैं कि ताले के साथ रहने के बाद मैंने उसकी जमात के कामों के लिए लगन को पहचाना। दीन की खिदमत में मसरूफ़ रहने की वजह से अक्सर देर से घर लौटते, यहाँ पढ़ने यूनिवर्सिटी में आई थी तो उनके पास रहती रही थी। कहती कभी रात 10 बजे के बाद, कभी आधी रात के बाद घर आना और खाना खाना, फिर काम पर लग जाना। छुट्टी के दिन भी उसके लिए हकीकत में कोई छुट्टी नहीं होती थी जब तक कि जमात का काम ख़त्म ना हो जाए। हमेशा बहुत जोश और जज्बे से जमाती काम में मसरूफ़ रहता। फारग वक्त में अक्सर डॉक्यूमेंट्रीज और वीडियोज़ देखता रहता, तो मैंने कभी किसी को, किसी प्रोग्राम को इतनी गहराई में देखते और तजिया करते नहीं देखा जैसे कोई मुतालिया कर रहा है। और पूछने पर कहता कि अपने हुनर में नुमाया कामयाबी हासिल करने के लिए बहुत सारी दस्तावेज़ी फिल्मों और वीडियोज़ का मुतालिया करना पड़ता है। जमात के लिए मवाद तैयार करके उमदा और मयारी तारीखी डॉक्यूमेंट्रीज तैयार करने का मलका उसके अंदर बहुत ज़्यादा था। दीन का इलम भी बहुत वसी था। अगर इस्लामी तालीमात के हवाले से किसी बारीक से बारीक पहलू के मतलब मेरे जहन में कोई सवाल उठता तो अक्सर मेरा ध्यान उनसे उसके मतलब बात करने की तरफ जाता। अहादीस का गहरा मुतालिया था। कहीं ना कहीं से कोई ऐसी हदीस पेश कर देता जिसको अक्सर लोग नहीं जानते थे और साथ उसके हवाला भी बता देता। मुख्तलिफ मौजूआत पर कुरानी आयात का हवाला भी दे देता। हर तरह की गुफ्तगू पर तबसरा कर लेता। बहस के दौरान इतने वसूख के साथ अपने निकात बयान करता कि दूसरों के पास उन्हें कबूल करने के अलावा कोई चारा नहीं रहता था। अरबी ज़बान का भी मुतालिया था और उसमें काफ़ी गिरफ्त हासिल करने की उसने कोशिश की। उसी ग्रामर से भी आशना था क्योंकि वह अल्लाह ताला के कलाम को उसकी असल ज़बान में समझना चाहता था। मैंने उसे पूछा था कि उसने अरबी का मुतालिया इतनी गहराई में कैसे किया, तो उसने मुझे भी मुख्तलिफ निकात पर मुश्तमिल एक जामे फहरिस्त भेजी और मेरी रहनमाई की। इस फहरिस्त में 26 असबाक और बहुत सारे निकात अलग थे और बहुत सारी तरकीबें भी थीं। इन तमाम ज़हनी सलाहियतों को ताले ने सिर्फ खुदा का कुर्ब हासिल करने और जमात की खिदमत के लिए इस्तेमाल किया। कहती हैं दो ख्वाबें बिलखसूस ऐसी हैं जिनके बारे में ताले ने मुझे बराह रास्त बताया। ऐसा लगता है कि इसमें उसकी शहादत की तरफ इशारा है। पहली ख्वाब ताले ने अपने बेटे तलाल के बारे में गुफ्तगू करते हुए बताई कि तलाल को अपने वालदैन में से किसी एक के मरने का शदीद खौफ था और उसकी वजह यह थी कि वह चचा कादर की शहादत के बारे में जानता था। ये बात बताते वक्त ताले कदर संजीदा हो गया और अपनी आवाज़ आहिस्ता कर ली। उस ख्वाब की तफसील कहती मेरी याददाश्त में पूरी तरह वाज़े नहीं है, लेकिन मजमूई पैगाम ताले कहते हैं कि मैं जो था उसमें यह था कि मैं अपने ससुर की तरह कुछ वाकया होने का दावा तो नहीं करता, लेकिन मैंने एक ख्वाब देखी है जिसमें इस तरह का जिक्र था कि उससे मिलता जुलता कोई वाकया होगा। ताले ने खुदा मुलहमदी और कपड़े पहने हुए हैं, ख्वाब में ये देखा और झंडा उठाया जन्नत में दाखिल हो रहा है और हर कोई उसे अपने ससुर के नाम से पुकार रहा है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादर आ गया। दूसरी ख्वाब ताले का एक पैगाम की सूरत में मेरे पास महफूज है। जब मैं हमल के दौरान बीमार थी, वह काफ़ी संजीदा हालत हो गई थी, कई दफ़ा अस्पताल में दाखिल किया गया तो मुझे बार बार फ़ोन करते और मेरा हाल पूछा करता और तसल्ली दिलाता। उस वक्त उसने अपने ख्वाब का जिक्र किया कि उसकी बहनें उसके इंतकाल के बाद ज़िंदा रहेंगी और कहता है कुछ साल पहले एक ख्वाब देखी थी जहाँ मैं जन्नत में दाखिल हो रहा हूँ और वहाँ मेरे रिश्तेदारों की तरफ से एक खुश आमदीद पार्टी का इंतज़ाम किया गया है। मैं फ़ौत होने पर काफ़ी हैरान हूँ और परेशान हूँ कि मेरी छोटी बहनें मुझसे पहले ना कहीं इंतकाल कर जाएँ, इसलिए मैंने इधर उधर देखा, उनमें से किसी को वहाँ मौजूद नहीं पाया। कहता है कि अगर ये ख्वाब सच्चा है, तो उसने अपनी बहन को कहा, तो तुम फिक्र ना करो, अस्पताल में जाती और डॉक्टरों ने बड़े संजीदा सूरत हाल बताई है, लेकिन फिक्र ना करो, अगर ये ख्वाब मेरी सच्ची है तो तुम ठीक हो जाओगी। और अल्लाह के फज़ल से वो सब कुछ ठीक भी हो गया। कहती हैं मुझे ताले की जहानत पर भी फ़ख्र है, खिलाफत से उसकी मोहब्बत भी बेमिसाल थी। उनकी छोटी बहन कहती हैं कि बेहतरीन रोल मॉडल थे, मुझे उनसे कई बातें सीखने का मौका मिला। कहती जब मैं 13-14 साल की थी, एक दिन उनके घर में ताले ने चाहा कि मुझे पसंदीदा सूरत पढ़कर सुनाए, चुनाचे उसने मुझे सूरह यूसुफ़ की तलावत सुनाई जो कि नहायत उमदा लहजे और बहुत खुशलहानी से की थी।
ये भी कहते था कि खलीफतुल मसीरा पे राम अल्लाह ताला के दरसुल कुरान सुनता रहता हूँ, दफ्तर आते जाते ये दर्स सुनता रहता था। कहती हैं कि एक दफ़ा मैंने उसे कोई लतीफ़ा सुनाया जिसमें ईसाइत का जिक्र था और मज़हब की वजह से कुछ थोड़ा इस्तेज़ा किया गया था ईसाई मज़हब का। तो उसने मुझे कहा कि हमें किसी मज़हब का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, इस तरह लोग भी हमारे ख़िलाफ़ बोलेंगे। आबिद वहीद मरकज़ी प्रेस सेक्रेटरी, उनके रिश्तेदार भी हैं मामूस के, कहते हैं कि ताले के साथ मेरा रिश्ता ख़ास था। सिर्फ एक रिश्ता ही नहीं था बल्कि बहुत सारे रिश्ते पर मुश्तमिल रिश्ता था। मामू भी उसको मैं लगता था, लेकिन हमारे दरमियान उम्र का ज़्यादा फ़र्क नहीं था। वो मेरे लिए एक छोटे भाई और दोस्त की तरह था, सिर्फ 7 साल का फ़र्क था। कहते हैं मैंने हमेशा ताले में ये बात महसूस की और मुशाहिदा भी किया कि उसे हज़रत मसीह अलैहि सलाम के ख़ानदान से बेपनाह मोहब्बत थी। अगर ख़ानदान के अंदर से किसी ने कभी कोई गलत काम किया होता तो बहुत ज़्यादा दर्द और गम महसूस करता था, क्योंकि यह हज़रत मसीह अलैहि सलाम और खलीफा वक्त को बदनाम करने वाली बात होती। मोहब्बत तो थी लेकिन ये नहीं कहती मोहब्बत है, उनके लोगों से फिर दुख दर्द भी होता था और बर्दाश्त नहीं होता था कि कोई ऐसा हरकत करे कोई ख़ानदान वाला जिसे हज़रत मसीह अलैहि सलाम का नाम, ख़ानदान का नाम और खलीफा वक्त का नाम बदनाम हो। कहते हैं कि अक्सर मेरे साथ इस तरह के मसाइल पर गुफ्तगू करता और उसकी आवाज़ में हमेशा दर्द वाज़े होता था। अगरचे उसे मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ख़ानदान का एक रुकन होने पर फ़ख्र था, लेकिन यह एजाज़ उसके लिए ऐसा नहीं था कि दूसरों के सामने ऐलान करता फिरे या उससे कोई नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश करे, और बहुत सारे लोग जानते भी नहीं थे उसको इस हवाले से। MTA न्यूज़ में काम करने के चंद महीनों बाद कहते हैं ताले मेरे पास आया और कहता है कि उन्हें लगता है कि MTA न्यूज़ को MTA में बहुत मामूली से सेक्शन समझा जाता है और MTA में लोग खुलेआम या अपने रवैये के ज़रिए से इस बात का इजहार करते हैं कि MTA न्यूज़ MTA का सबसे कमज़ोर शोबा है, लेकिन ताले ने इस कमज़ोरी को अपने मिशन बना लिया और एतमाद और पूरा एतमाद होकर कहता था कि इंशाल्लाह जब काम मुकम्मल हो जाएगा तो लोग MTA न्यूज़ को बहुत दिलचस्पी से देखा करेंगे और कहेंगे कि MTA में बेहतरीन प्रोग्राम MTA न्यूज़ वाला है, ये मेरा चैलेंज है और मैंने उसे कबूल कर लिया। इसके बाद ताले ने कुछ दस्तावेज़ी फिल्में बनाईं और फिर और प्रोग्राम शुरू किए, और दस्तावेज़ी फिल्मों की तैयारी के दौरान अक्सर दिन मैंने देखा है 18 या 19 घंटे काम करता। हालिया अफ्रीका का दौरा बुनियादी तौर पर ये मैं जो था वो मैंने उसे हदायत की थी उसके पेश वजह से था, और के शोभा न्यूज़ जो है नुसरत जहाँ स्कीम के बारे में अफ्रीका जाकर एक दस्तावेज़ी फिल्म बनाए। प्रोग्राम के मुताबिक पहले घाना जाना था, फिर सेरा लियोन और फिर गैम्बिया, तो ये भी इसकी खातिर तैयार होकर गया था कि नुसरत जहाँ के ऊपर डॉक्यूमेंट्री बनाएगा। अफ्रीका जाने से पहले ताले ने पूरे अहतमाम के साथ हर चीज़ की तैयारी की, तफसीली सफ़रनामा तैयार किया और मुकम्मल शेड्यूल बना के रोज़ाना का प्रोग्राम किया तैयार किया ताकि कोई वक्त ज़ाया ना हो। हकीकत में ये बहुत सजीदगी के साथ तैयारी की थी। कहते हैं कि अक्सर ताले की राय में और मेरी राय में इख्तलाफ हो जाता था और मैं जब भी उसे बहस शुरू करता तो चंद मिनट के बाद हार मान लेता मैं, क्योंकि मैं जानता था कि जब तक मैं उसकी बात पर यकीन ना कर लूँ वो बहस जारी रखेगा, दलीलें देता रहेगा। तहम एक बात कहते हैं मैंने उस देखी है उसमें कि अगर ये कह दिया जाए कि खलीफा वक्त की राय ये है तो वो कहता था कि अगर हजूर की राय मेरी राय से थोड़ी सी भी मुख्तलिफ है तो मैं पूरे दिल से कबूल करूँगा कि मैं बिल्कुल गलत हूँ। हज़रत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब पर एक डॉक्यूमेंट्री बना रहा था तो उसकी कज़न ने उसे कहा कि अब्बा जान, यानी कज़न पोती लगती है हज़रत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब की पड़पोती, कि अब्बा जान वाली डॉक्यूमेंट्री भी बहुत अच्छी बनाना, रोज़ रोज़ नहीं बनती। तो उसने कहा कि मेरा नहीं ख्याल कि वो इतनी अच्छी होगी क्योंकि वो बराह रास्त खलीफा के बारे में नहीं है, लेकिन अल्लाह करे लोगों को पसंद आ जाए। तो ये था उसका खिलाफत से ताल्लुक। मिर्ज़ा तला अहमद ने भी लिखा है कि चौधरी फरुल्ला खान साहब रज़ी अल्लाह अन्हु पर भी एक डॉक्यूमेंट्री बनाने का इरादा कर रहा था जिसके लिए उसने मुझे भी कुछ काम दिया था, और अल्लाह ताला के फजल से बहुत अच्छी डॉक्यूमेंट्री बनाया करता था।
उसको स्क्रिप्ट राइटिंग और स्टोरी टेलिंग में महारत हासिल थी। आदम वॉकर साहब लिखते हैं, खालबन आदम वॉकर साहब ही हैं कि ताले को मैं बचपन से जानता हूँ, हमने इकट्ठे खुदा अहमदिया में और फिर बाद में मरकजी प्रेस ऑफिस और MTA में काम किया है। MTA से मुतलका कामों में खसूसन मैंने ये बात नोट की कि ताले हमेशा नहायत बारीक बिनी से काम का जायज़ा ले लिया करता था, बहुत गहराई में जाकर मामलात देखता था। अगर उसके जहन में हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की तबलीग या अखली हक़ के इरशादात और हदायात को लोगों तक पहुँचाने के बारे में कोई ख्याल पैदा होता था तो बिला झिझक मुझसे बात करता और अपने ख्याल का इजहार करता। मुख्तलिफ ऑनलाइन ज़राए से पैगाम को किस तरह लोगों तक पहुँचाया जा सकता है इस बारे में सोचता। इस बात से पता चलता है कि आपकी हदायात को गहराई में जाकर समझता था और फिर अमल करने की कोशिश भी करता था। हमेशा सच बोलने को तरजीह देता था। अगर कोई मशवरा देता देना होता या अपनी राय का इजहार करना होता तो हमेशा सच्चाई के साथ बात बयान करता। अल्फाज में कभी मिलावट नहीं होती थी। दूसरे कारकुनान के साथ काम करते हुए उन्हें हमेशा सच्चा फीडबैक देता। नसीम बाजवा साहब लिखते हैं कि 2001 से 2009 तक ब्रैडफोर्ड में बतौर मुबल्लिग मुतय्यन था। इस दौरान हार्टलीपुल जमात में भी जाया करता था। कहते हैं मैंने बतौर तिफल उसे नहायत शौक से शामिल होते देखा है। प्रोग्रामों में वक्त का पाबंद, संजीदा ज़हीन, दीनी मालूमात को बढ़ाने का शौक़ रखने वाला, नमाज़ों को ठहर ठहर कर अदा करने वाला, फरमाबरदार, मेहमान नवाज़, बड़ों को एहतराम करने वाला, खलीफा वक्त से मोहब्बत करने वाला और उनकी बातों को शौक़ से सुनने वाला, ज़िम्मेदारियों को आसान रंग में अदा करने वाला, गौर व फिक्र करने वाला, ज़िक्र इलाही करने वाला, तबलीग के कामों को शौक़ से करने वाला, कुरान करीम को खूबसूरती से पढ़ने वाला तिफल था। बाद में नौजवानी में खूबियाँ और भी निकल कर सामने आईं। इसकी एक कज़न है मुबारका मेहमान में, कहती हैं कि ताले की यह खूबी जो मैंने हमेशा महसूस की वो इसकी उखिंदगी की हैसियत से कनात और सादगी थी। बहुत दफ़ा खुदा का और अपने ऊपर फजलों का को गिनवाता था, खुदा के अपने ऊपर फजलों को गिनवाता था। कभी इसमें दुनिया की किसी किस्म की लालच नहीं देखी, लेकिन जब उसके सामने दुनियादारी की बात होती तो अपने ख़ास अंदाज में हंसता और शुक्र करता था कि वक्फ होने की वजह से खुदा ने उसको इन सब मामला से बेपरवाह कर दिया है और उसकी हर ज़रूरत को खुदा ने खुद ही पूरा कर दिया है। हकीकी वक्फ़े ज़िंदगी था। फिर इनके एक दोस्त और मुरबी नौशेरवान रशीद कहते हैं मुझे पिछले 3 साल से ताले भाई के साथ MTA न्यूज़ में काम करने का मौका मिला। 3 साल के अरसे में ताले ने मेरे ना सिर्फ मेरे कुलीग थे बल्कि उस्ताद भी थे और उससे बढ़कर दोस्त और भाई थे। कहते मैंने 3 साल के अरसे में ताले को बाकायदगी से जुमेरात का रोज़ा रखते हुए देखा, अपने 5 वक्त नमाज़ों का बहुत ख्याल रखते हुए देखा, वक्त से पहले मस्जिद जाते और इस बात का कभी कोई देखा मैंने कि चंदा जात में वक्त से पहले अदायगी किया करते थे। बहरहाल वाकयात तो बहुत से ऐसे हैं और बहुत लोगों ने लिखा है, लेकिन वक्त की लिहाज से कुछ मैंने बयान कर दिया है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिस्मानी और रूहानी आल होने का हक़ भी था उसने अदा कर दिया और उसको भी अल्लाह ताला ने ऐसा लिया कि आ सल्लम की आल में से था तो मुहर्रम के महीने में उसको भी कुर्बानी के लिए चुना। एक हीरा वक्फ़े ज़िंदगी का था जैसा मैंने कहा। अल्लाह ताला उसके दर्जात बुलंद से बुलंदतर करता चला जाए। उम्मीद है कि अल्लाह ताला ने उसे आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में जगह दी होगी, बल्कि किसी ने उसकी वफ़ात के बाद ख्वाब भी देखी कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह खड़े हैं और ताले दौड़ता हुआ जाकर उनसे चिमट जाता है और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने साथ से चिमटा कर कहते हैं कि आओ मेरे बेटे खुशामदीद। बस क्या ही खुशकिस्मत हैं वो जो दीन की खातिर कुर्बानी करके इस मुकाम को पा लेते हैं। अल्लाह ताला इसके बीवी बच्चों को भी हाफिज़ नासिर हो और सब्र और हौसला दे उन्हें, इसके माँ बाप और बहन भाइयों को भी सब्र और हौसला दे और उसकी बहन भाइयों में भी उसकी औलाद में भी उसकी नेकियों को जारी रखने की तौफीक दे। नमाज के बाद इंशाल्लाह आज उसका जनाजा भी होगा, जनाजा आ चुका है।
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر